आज हम फिर आ चुके हैं हम इंडिया के बहुत ही घने जंगलों में। और आज यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं सर्वाइव। और आज हम यहाँ बनाने वाले हैं पालक के पकौड़े। तो आइए आपको दिखाते हैं पालक के पकौड़े। तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं पालक के पकौड़े एकदम यूनिक स्टाइल में। एकदम यूनिक मतलब अलग, सबसे अलग। ये रहा पालक ताज़ा खेत का, ये रहा हमारा देसी फ्लाईदान। आते हैं फिर बनाने स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अब हम लोग सारा सामान निकाल चुके हैं और रेडी करते हैं, तुरंत चलते हैं और बनाते हैं। और आकाश को भेजते हैं लकड़ियाँ लेने के लिए। ये कान में क्या टांगे भाई? भाई ये बेसन है क्योंकि ये दो ही हाथ हमारे, कहाँ टांगेंगे तो कान में टांग लिया है ना। यूनिक चलो आए, यूनिक। दोस्तों जंगल में सबसे कठिन काम है सूखी लकड़ियाँ खोजना या कि ढूंढना। बहुत मुश्किल से प्राप्त होती हैं सूखी लकड़ियाँ। अब ले आया हूँ सूखी लकड़ियाँ। हाथों में छाले पड़ गए, देख लिए गाइस। एक कांटा चुभ गया था बहुत कस के। ठंडी का समय है, बहुत तेज कस के लगता है गाइस। दोस्तों सबसे कठिन काम होता है जंगल में आग को जलाना। सूखी लकड़ियाँ जंगल में जल्दी मिलती नहीं हैं, और जो लकड़ियाँ मिलती हैं उनमें बहुत मोटी मोटी होती हैं, छोटी लकड़ियाँ होती नहीं हैं। फिलहाल जो हमारी आग है वो जल चुकी है और हम लोग को लगती है बहुत तेज़ भूख, और हम लोग पकौड़े बनाने का प्रोसेस चालू करते हैं। और आपको भी दिखाते हैं किस तरह हम लोग पकौड़े का रेसिपी बना रहे हैं आज। दोस्तों जंगल में चक्कू वक्कू तो कुछ होता नहीं ना, हम लाए हैं, इस वजह से पालक काटने में बहुत दिक्कत हो रही है। तो दोस्तों हाथ से ही काम चलाना पड़ रहा है दोस्तों। और मेरे पास बर्तन भी नहीं है फ़िलहाल, इस वजह से मटके में ही अपना मसाला बनेगा। मटके में सबका सारे काम होंगे। कुछ नहीं अपने पास दोस्तों, फंस चुके हैं आज जंगल में बहुत भीषण हम लोग। दोस्तों बहुत ही कठिनाई से देख सकते हैं दोस्तों, हाथों में कितना पेन हो रहा है दोस्तों। दोस्तों आकाश भाई मस्त लगे हुए हैं अपना पालक को एकदम मिक्स करने में, पालक और बेसन को। तो क्यों आकाश भाई आज टेस्टी बनेगा ना? अरे भाई दिमाग खराब हो रहा भाई, इसके अंदर हाथ नहीं घुस रहा है, घूम भी नहीं रहा हाथ। कैसे टेस्टी बनेगा भाई मेरे? नहीं बनेगा भाई, आज तो बनेगा यार, मगर इसमें हाथ ही नहीं घूम रहा। डोंगा वोंगा लाया करो यार। नहीं, नेक्स्ट टाइम व्यवस्था करते हैं। समय देसी करते रही तो मटके। अरे हम लोग को यार जंगल में सर्वाइव करना है और कम से कम वस्तुओं को इस्तेमाल करना होता है यार। डोंगा वोंगा ले आया करो यार, बनाने वालों को कितनी तकलीफ होती है तो आप लोग समझ सकते हो यार। नहीं अभी तो मान लो हम लोग बेसन वेसन ले आए, मान लीजिए कहीं बहुत घने जंगल फंसे हुए हैं एकदम, और वहाँ पे कुछ भी खाने के लिए हमारे पास नहीं है, तो ऐसे ही सर्वाइव करना पड़ेगा भाई। हाँ वो तो है। ये रहा दोस्तों देसी पकौड़ा। आप देख सकते हैं देसी पकौड़ा, बिल्कुल देसी पकौड़ा खिला खिला हो रहा है। दोस्तों हमारे ये पालक के पकौड़े हैं, पूरी तरह से बन रहे हैं और मैं उनको निकालने जा रहा हूँ क्योंकि इसमें तेल भर चुका है और वो तेल ज़्यादा खाना हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। पत्ते हम लोग रखते हैं। दोस्तों ये एक नंबर टेस्टी बना हुआ है, ये देखिए आप लोग, देखो कितना बड़ा बड़ा है ना, मस्त एकदम एक नंबर बनाया कुछ भी को। और जंगल में खाने का तो अलग ही मज़ा है। फिलहाल यहाँ ना इंटरनेट चलता है और ना ही कुछ कर सकते हैं, ओनली भी मज़े ले रहे हैं, मज़े। ये देखो है ना मस्त, ये इस पर रखते पहले। और ये रहा मेरा कंछली, इसे बोलते हैं निकालने वाला, मस्त। पालक पकौड़ा। हिमांशु भाई आ गए हैं भाई। हिमांशु भाई को कुछ काम आ गया था, इस वजह से हिमांशु भाई थोड़ा बिजी हो गए थे, अब आ गए भाई। एक नंबर भाई लग रहा पकौड़ा। दोस्तों ये पकौड़े ना एक नंबर बने आज की, क्योंकि पालक और बेसन के पकौड़े बहुत ही अलग होते हैं, स्वादिष्ट बने हैं। आज के तो भैया कुकिंग करता यानी कि करता धरता ये हमारे अर्जुन भैया है। फिर देख सकते हैं आप पकौड़ी
पकौड़ी मैं आपको पास से दिखाता हूँ, जैसी आपको बिल्कुल आलिशान लगे। देख लो पकौड़ी इतना मस्त लग रहा है, खाने का कुछ अलग ही आनंद आ रहा है। और जंगल में खाने का अलग ही मजा है, स्वाद अलग ही आता है, जंगल की बात ही अलग है। जंगल में होगा मंगल। आइए बार आपको दिखाते हैं। है तो क्या है, संभल जाएंगे, कफस तोड़ कर हम निकल जाएंगे। बुरा वक्त है मगर गम नहीं, जुदा होने वाले कभी हम नहीं। हमें जिंदगी लूट सकती नहीं, कि ये दोस्ती टूट सकती नहीं, टूट सकती नहीं। ये है प्यार बरसों पुराना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा। बने चाहे दुश्मन जमाना हमारा,